हाय, मैं करीब 6-7 महीने से यहाँ टाउन हाउस 24 में रह रहा हूँ। ये बहुत ही अच्छी जगह है रहने के लिए, बहुत ही सुंदर। हम लोग थोड़े से वरीड थे बारिश में कि जैसा भी इस बारी बहुत ज़्यादा बारिश आई। मन में एक ये था, टेंशन था कि नीचे ग्राउंड फ्लोर पर है और पानी कितना आएगा घर के अंदर या बाहर में भी। सरप्राइजली कुछ भी यहाँ पर कुछ भी नहीं ऐसा देखने को मिला। बाहर इवन रोड के ऊपर और टाउन हाउस के अंदर भी कहीं भी वाटर क्लॉगिंग तो कहीं पर हुआ ही नहीं, कहीं देखा ही नहीं है, बिकॉज ऑफ कि इतना अच्छा वाटर ड्रेनेज सिस्टम यहाँ पर एलम्बिक ने दिया है, जिससे कि कोई टेंशन फ्री हम लोग हैं यहाँ पर कि कहीं बाहर भी जाएं या अंदर भी रहें तो कोई इसमें टेंशन नहीं है पानी का कि घर में कुछ गाड़ी है, व्हीकल है, घर का सामान है, कुछ भी डैमेज होने का कोई वो नहीं है।